अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मास्टर शाहिद। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल स्विंग मशीन मास्टर। दोस्तों, एक दोस्त ने पूछा था कि शिफ्टर पिन से भी स्पीड कम करने के बाद भी आपके कटर की स्पीड स्लो नहीं होती, आवाज़ ज़्यादा आती है, तो इस मसले का को हल बताएं। तो इस मसले का हल हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। दोस्तों, हमारे पास ये काज मशीन है LBH-781। हम इसके कटर की स्पीड सेट करेंगे। हम मशीन को ऑन करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि मशीन के कटर की आवाज़ थोड़ी सी ज़्यादा है। अगर हम शिफ्टर पेन से इसकी स्पीड को कम करते हैं तो साथ में मशीन की स्पीड भी कम हो जाएगी और कटर की स्पीड भी कम हो जाएगी। अगर शिफ्टर पेन की सेटिंग से भी आपकी मशीन की स्पीड तो कम हो जाती है, लेकिन आपका कटर जो है उसकी आवाज़ ज़्यादा रहती है, तो उसको सही करने का तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। हमारी मशीन की जो शिफ्टर पिन है इसकी स्पीड ठीक है, तो हम आपको इसके अलावा आप कटर की स्पीड कहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं वो तरीका बताते हैं आपको। दोस्तों, इसके जो नीचे वाले दोनों बेल्ट हैं जो पुलियों पे चल रहे हैं, ये दोनों बेल्ट बराबर होने चाहिए। ये ना हो कि एक बेल्ट आपका लूज है और एक टाइट है, तो फिर भी आपके कटर की स्पीड बैलेंस नहीं होगी। कटर की स्पीड के लिए और मशीन की स्पीड के लिए ये दोनों बेल्ट इक्वल होना ज़रूरी है और इनकी अलाइनमेंट जो है वो भी सीधी होनी चाहिए। और दोस्तों, ये जो सामने फ्लैट बेल्ट चल रहा है ये अभी फ्री पुली पे चल रहा है। ये वाली फ्री पुली पे चल रहा है। जब हम मशीन को चलाएंगे तो ये रनिंग पुली पे आ जाएगा। ये मशीन की रनिंग पुली पे आ जाएगा। जब ये वापस जाए तो अपनी फ्री वाली पुली पे बराबर जाना चाहिए। ये ना हो कि ये आधा रनिंग वाली पुली पे हो और आधा फ्री वाली पुली पे हो, तब भी आपके कटर की स्पीड मैनेज नहीं होगी। ये आप देख सकते हैं नीचे वाली दोनों पुलियाँ, इन पे भी कटर जो ये बेल्ट है ये बैलेंस होगा तो कटर की स्पीड और मशीन की स्पीड बैलेंस होगी। अगर ये बैलेंस नहीं होगा तो आपके कटर की और मशीन की स्पीड दोनों डिस्टर्ब होंगी। तो मैं आपको इसकी सेटिंग बताता हूँ कि इसको सही कैसे करना है और ये कहाँ पे होने चाहिए। ये जो इसकी शिफ्टर गाइड है, हम इसके ये दोनों स्क्रू लूज करेंगे, ये वाला और ये वाला। अब हम इसको थोड़ा पीछे कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फ्री वाली पुली पे चला गया। और दोबारा हम आपको मशीन चलाकर चेक करवाते हैं कि इसके कटर की स्पीड को कोई फर्क पड़ा या नहीं पड़ा। ये दोनों स्क्रू हमने अच्छी तरह टाइट कर दी। आप देख सकते हैं कि बेल्ट फ्लैट बेल्ट जो है हमारा ये फ्री वाली पुली पे चल रहा है और ये सेंटर में आपको फ़र्क भी नज़र आ रहा होगा। जब ये बेल्ट आधा इधर होगा आधा इधर होगा तो आपके कटर की स्पीड और मशीन की स्पीड दोनों डिस्टर्ब होंगी। तो अब हम आपको ऊपर लिए चलते हैं, कटर की स्पीड और कटर की आवाज़ चेक करवाते हैं कि इसमें अब क्या फ़र्क पड़ा।
ये पहले से कटर स्लो होता है। दोस्तों जब आप ये टांके वाली गरारियाँ चेंज करते हैं, जब आप 250 वाली या 225 वाली लगाते हैं, इसकी गरारी चेंज करने का भी कटर की स्पीड पर बहुत असर होता है। जब आप बड़े टांके वाली गरारी लगाएंगे तो कटर की स्पीड तेज़ हो जाएगी, वो आपको एडजस्ट करना पड़ेगी। जब आप छोटे टांके वाली लगाएंगे तो कटर की स्पीड नॉर्मल हो जाएगी। दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।